आगरा के बरारा ग्राम पंचायत स्थित बिचपुरी ब्लॉक के नगला भुरिया प्राथमिक विद्यालय में एक टीचर का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। वीडियो में दिख रहा है कि टीचर क्लास में सो रहे हैं और पढ़ाई के लिए बैठे बच्चे उनके जागने का इंतजार कर रहे हैं। वीडियो में यह भी दिख रहा है कि क्लास में शिक्षक के साथ शिक्षिका भी मौजूद हैं और वह भी बच्चों को नहीं पढ़ा रही है। बच्चा ये पढ़ा रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं। देखो बच्चा सो रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं। देखो नहीं, पंडित जी सो रहे हैं। देखो बच्चे ने पढ़ा रहे हैं। ठीक है प्रधान। हाँ बच्चा ये पढ़ा रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं। देखो बच्चा सो रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं। देखो नहीं, पंडित जी सो रहे हैं। देखो बच्चे ने पढ़ा रहे हैं। ठीक है प्रधान।